एक हरे भरे और शांत राज्य में एक विशाल पेड़ था, जिस पर रोज एक चिड़ा और एक चिड़ी बैठकर प्रेम से बातें किया करते थे। चिड़ी अक्सर चिड़े से कहती कि अगर कभी मेरी मृत्यु हो जाए तो तुम दूसरी चिड़ी मत लाना, नहीं तो मेरे बच्चे जी नहीं पाएंगे। चिड़ा हर बार उसे भरोसा देता कि ऐसा कभी नहीं होगा। उस राज्य की रानी अक्सर उन्हें देखा करती थी, उनकी बातें सुनती और उनके प्रेम से भावुक हो जाया करती थी। कुछ समय बाद विधि का विधान कुछ ऐसा हुआ और चिड़ी की मृत्यु हो गई। समय बीता और चिड़ा अपना वचन भूल बैठा। वो दूसरी चिड़ी को ले आया। नई चिड़ी के आते ही पहली चिड़ी के सभी बच्चों को उसने ऊपर से गिरा दिया और वे मर गए। ये दृश्य देखकर रानी की आंखों से आंसू बह निकले। उसका मन बहुत दुखी हो गया। वो महल पहुंची और राजा से बोली कि महाराज, अगर कभी मेरी मृत्यु हो जाए तो आप दूसरी रानी कभी मत लाना। राजा ने उसे आश्वासन दिया कि ऐसा कभी नहीं होगा, पर समय के आगे किसी का वश नहीं चलता। कुछ समय बाद रानी ने 2 पुत्रों सूरजमल और चांदमल को जन्म दिया और कुछ ही दिनों में उसकी मृत्यु हो गई। दोनों छोटे बच्चे माँ के शरीर से लिपटकर रोते रहे और पूछते रहे कि माँ हमें छोड़कर क्यों चली गई। समय बीतता गया। दरबारियों और मंत्रियों के दबाव में राजा ने दूसरी शादी कर ली। वर्षों बाद सूरजमल और चांदमल युवा हो गए। सूरजमल अत्यंत सुंदर, तेजस्वी और मन को मोह लेने वाला युवक था, जबकि चांदमल शांत और समझदार था। एक दिन दोनों अपने मित्रों के साथ गेंद खेल रहे थे। खेलते खेलते गेंद उनकी सौतेली माँ के पास जा गिरी। सूरजमल गेंद लेने गया। उसे देखते ही सौतेली माँ का मन विकृत हो उठा और उसमें कामवासना जाग गई। उसने सूरजमल से अपनी इच्छा पूरी करने को कहा, पर सूरजमल ने विनम्रता से इनकार कर दिया और कहा कि आप मेरी माँ समान हैं। सौतेली माँ ने धमकी दी कि यदि उसने उसकी बात नहीं मानी तो वो राजा से कहकर उस पर झूठा आरोप लगा देगी। सूरजमल बिना कुछ बोले वहां से चला गया और सारी बात अपने भाई चांदमल को बता दी। थोड़ी देर बाद दरबार लगा। सौतेली माँ के झूठे आंसुओं से राजा क्रोध में अंधा हो गया और बिना सच्चाई जाने सूरजमल को मृत्युदंड दे दिया। जल्लाद उसे जंगल ले गए। चांदमल भी पीछे पीछे गया। जंगल में दोनों भाइयों ने जल्लादों को पूरी सच्चाई बताई। जल्लादों का हृदय पसीज गया। उन्होंने सूरजमल को जीवित छोड़ दिया और प्रमाण के लिए एक हिरण की आंख निकालकर राजा को दे दी। दोनों भाई जंगल में एक पेड़ के नीचे ठहरे। रात में जंगली जानवरों के डर से सूरजमल ने कहा कि भाई तुम सो जाओ, मैं पहरा देता हूं। उसी पेड़ पर एक चकवा और चकवी बैठे बातें कर रहे थे। चकवी कह रही थी कि अगर कोई मुझे मारकर खा ले तो वो राजा बनेगा, और चकवा कह रहा था कि अगर कोई मुझे खा ले तो उसकी तुरंत मृत्यु हो जाएगी। ये सब सूरजमल ने सुन लिया। उसने अपने भाई के लिए त्याग करने का निश्चय किया। दोनों पक्षियों को मार दिया। चकवा स्वयं खा लिया और चकवी चांदमल को खिला दी। इसके बाद सूरजमल सोने चला गया और चांदमल पहरा देने लगा। उसी रात एक काला सांप आया और सूरजमल को डस लिया। सुबह चांदमल ने उसे जगाना चाहा, पर वो नहीं उठा। तब चांदमल फूट फूट कर रो पड़ा। वह चिता के लिए लकड़ी लेने गया। रास्ते में जैसे ही वो एक चिता के पास से गुजरा, सैनिकों ने उसे पकड़ लिया और उस राज्य का राजा बना दिया, क्योंकि उसी रात वहां का राजा मर गया था और उसने मरते समय कहा था कि जो चिता के पास से गुजरे वही राजा बने। उधर सूरजमल जंगल में मृत पड़ा था। एक दिन भगवान शिव और माता पार्वती वहां से गुजरे। पार्वती ने उस सुंदर युवक को मृत देखकर शिव से प्रार्थना की और अपने आग्रह से सूरजमल को जीवित करवा लिया। सूरजमल उठा तो अपने भाई को पुकारने लगा, पर वहां कोई नहीं था। वह स्वयं ही चांदमल की खोज में निकल पड़ा। उधर राजा को सौतेली रानी की सच्चाई पता चली। राज्य में अकाल पड़ा। पड़ोसी देश ने आक्रमण कर दिया और राजा पराजित होकर दर दर भटकने लगा। एक दिन वह घायल अवस्था में सूरजमल के पास पहुंचा। सूरजमल ने उसकी सेवा की। बातचीत में राजा ने अपने बच्चों को खो देने का दुख बताया। तब सूरजमल ने कहा कि मैं ही आपका पुत्र हूं। पिता पुत्र का मिलन हुआ। सूरजमल ने बताया कि चांदमल एक राज्य का राजा बन चुका है। राजा ने उससे मिलने की इच्छा जताई। सूरजमल ने योजना बनाई और नारी वेश धारण कर चांदमल के दरबार में पहुंचा, जहां गायन नृत्य का उत्सव चल रहा था। सूरजमल ने वहां ये गीत गाया। हरे वन की डाल पर बैठी थी चिड़ी चिड़ा, प्रेम भरे वचनों में बंधा था जीवन सारा। चिड़ी बोली, मर जाऊं तो और न चिड़ी लाना, मेरे नन्हे बच्चों को यूं अनाथ न बनाना। वचन टूटे, प्रीत हारी, निर्दोषों का रक्त गिरा, देखिए दृश्य रानी ने आंसू आंखों से सिला। बोली राजा से डरकर, सुन लो मेरी विनती, सौतेली छाया से उजड़े हैं कितनी बस्तियां। माँ गई, 2 दीप जले, सूरज चंद उजियारे, पर किस्मत ने फिर लिख डाले काले अध्याय सारे। सौंदर्य बना अपराध, सत्य बना हीन, माँ के ही नाम पर हुआ बेटे का अपमानीन। झूठे आंसू, झूठा दोष, दरबार गूंगा रहा, बिना सुने सच की आवाज, मृत्युदंड लिख दिया।
जंगल तक पहुंची सजा, भाई साथ न छोड़ा, धर्म जगा जल्लाद में, जीवन फिर से जोड़ा। रात अंधेरी, पेड़ तले, दो भाई थे सोए, चकवा चकवी बोल उठे, भाग्य के रहस्य खोए। एक बोले राज मिलेगा, दूजा बोले मृत्यु, भाई के हित में चुन ली मैंने अपनी त्रुटि। जहर बना वरदान यहाँ, प्राण दिए उपहार, सुबह मिली बस देह ठंडी, रोया भाई बार बार। चिता खोजते खोजते ताज मिला अनजान, राजा बना वो जिसने खो दिया था प्राण। उधर शिव शक्ति की करुणा, जीवन फिर लौटी, पर भाई बिछुड़ गया, राहें चुपचाप रोईं। पिता का राज्य उजड़ गया, झूठ का खुला भेद, हारा राजा, हारा देश, छाया गहरा खेद। आज दरबार में ये गीत केवल स्वर नहीं, ये सच है, ये पीड़ा है, ये मेरा परिचय सही। जो नारी के घूंघट में गा रहा ये इतिहास, वही है वो भाई तेरा, वही तेरा विश्वास। चांदमल सब समझ गया। उसने सिंहासन से उतरकर घूंघट उठाया और अपने भाई को गले लगा लिया। बाद में दोनों भाइयों ने मिलकर शत्रुओं को पराजित किया। विजय के बाद राजा ने सूरजमल का राज्याभिषेक किया। चांदमल अपने राज्य लौट गया। इस प्रकार दोनों भाई अपने अपने राज्यों में न्याय और धर्म के साथ सुखपूर्वक शासन करने लगे।